में अपना लंच, अपनी कैंटीन और स्नैक्स भी लेकर जाएंगे। और हाँ, डोरा खींच रहा है। हाँ, सही कहा। अरे वाह, कितनी बढ़िया ट्रेन है। ध्यान से। ट्रेन सेट। अब चलो। अरे नोबिता, डोरेमोन, आज मुझे बहुत मजा आया। कल हम फिर से घूमेंगे। हाँ, दोबारा जरूर आना। अपनी मॉम और डैड से मेरा हेलो कहना। ओके। हाँ?